नमस्कार। क्या आप भी बदलते मौसम के कारण सर्दी, जुकाम और खांसी से परेशान हैं? नाक बह रही है, गले में खराश है या फिर छाती में बलगम जम गया है और आप समझ नहीं पा रहे हैं कि कौन सी दवा लें और कौन सा घरेलू नुस्खा आजमाएं? तो टेंशन मत लीजिए। आज की इस वीडियो में हम सर्दी खांसी का पक्का इलाज जानेंगे। हम बात करेंगे बेस्ट एलोपैथिक दवाओं, उनके सही डोज, साइड इफेक्ट्स और असरदार घरेलू उपायों की। इसीलिए वीडियो को बिना स्क्रिप्ट किए आखिर तक जरूर देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि सही मेडिकल जानकारी आपको मिलती रहे। मित्रों, इलाज से पहले यह जानना बहुत जरूरी है कि सर्दी खांसी होती क्यों है। इसके मुख्य रूप से 3 बड़े कारण होते हैं। पहला कारण है वायरल इन्फेक्शन। ज्यादातर सर्दी जुकाम राइनो वायरस की वजह से होता है। दूसरा कारण है बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जब गले में टॉक्सिल बढ़ जाए या छाती में इन्फेक्शन हो जाए। तीसरा बड़ा कारण है एलर्जी, धूल मिट्टी, प्रदूषण या अचानक मौसम बदलने से भी यह समस्या हो सकती है। अब बात करते हैं इसके लक्षणों की। कॉमन कोल्ड और कफ में आपको यह लक्षण दिख सकते हैं: रनी नोज, नाक बहना या नाक बंद होना, श्योर थ्रोट, गले में दर्द या खराश, स्नीजिंग, बार बार छींक आना, हेडेक एंड बॉडी ऐशे, सिर दर्द और बदन दर्द, मिल्ड फीवर, हल्का बुखार महसूस होना, कफ खांसी जो सूखी भी हो सकती है, बलगम वाली भी। मित्रों, इन्वेस्टिगेशन, जरूरी जांच क्या कर सकते हैं? अगर आपकी सर्दी खांसी 3 से 5 दिनों में ठीक नहीं हो रही है तो डॉक्टर कुछ जरूरी जांच करवा सकते हैं, जैसे सीबीसी, कंप्लीट ब्लड काउंट, इन्फेक्शन का पता चलता है, चेस्ट एक्सरे, अगर खांसी बहुत ज्यादा है तो फेफड़ों में इन्फेक्शन चेक करने के लिए करते हैं, स्प्यूटम टेस्ट, बलगम की जांच, बैक्टीरिया का पता लगाने के लिए करते हैं। मित्रों, ट्रीटमेंट एंड मेडिसिन डोज, यह जानकारी केवल एजुकेशन पर्पज के लिए है। दवा हमेशा डॉक्टर की सलाह पर ही लें। फॉर कोल्ड एंड एलर्जी, सर्दी और छींक के लिए टेबलेट लीवोसिट्राजिन 5 mg डोज, 1 टेबलेट रात को सोते समय अडल्ट के लिए, या फिर टेबलेट मोन्टुलुकास्ट प्लस लीवोसिट्राजिन जैसे मेंटेक एलएस, डोज 1 टेबलेट रोजाना रात को 1 बार। फॉर फीवर एंड बॉडी एचे, बुखार और बदन दर्द, अगर सर्दी के साथ दर्द और बुखार है तो टेबलेट पैरासीटामोल 500 mg या 650 mg डोज, 1 टेबलेट सुबह और रात को खाना खाने के बाद, जरूरत पड़ने पर दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। फॉर कफ खांसी का इलाज, खांसी 2 प्रकार की होती हैं, इसीलिए दवा भी अलग होगी। ड्राई कफ, सूखी खांसी के लिए सिरप स्कोरिल डी या कोरेक्स डी एक्स, डोज 10 ml सुबह, दोपहर और रात को दिन में 3 बार दे सकते हैं। बेड कफ, बलगम वाली खांसी के लिए सिरप एम्ब्रोक्सोल प्लस लीवोसल्बूटामोल प्लस जिफेनीसिन जैसे एस्कोरिल एलएस, डोज 10 ml दिन में 3 बार गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। एंटीबायोटिक्स, अगर एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, ध्यान रहे एंटीबायोटिक केवल डॉक्टर की सलाह पर ही लें। टेबलेट अमोक्सिलिन 625 mg ले सकते हैं, डोज 1 टेबलेट सुबह और 1 टेबलेट शाम को 3 से 5 दिनों तक ले सकते हैं, या टेबलेट एजिथ्रोमाइसिन 500 mg डोज, 1 टेबलेट दिन में 1 बार खाली पेट या खाना खाने के बाद 3 दिनों तक ले सकते हैं। साइड इफेक्ट ड्रोजीनेस, नींद या सुस्ती आना, खासकर लीवोसिट्राजिन लेने के बाद, ड्राई माउथ, मुंह सूखना, गैस्ट्रिक इरिटेशन, पेट में गैस या जलन होना, डिजीनेस, चक्कर आना। अगर कोई गंभीर समस्या दिखे तो दवा तुरंत रोककर
डॉक्टर से मिलें। मित्रों, होम रेमेडीज घरेलू उपाय। दवाओं के साथ साथ यह घरेलू नुस्खे रिकवरी को 3 गुना तेज कर सकते हैं। भाप लेना। सादे पानी या विक्स डालकर दिन में 2 बार भाप लें, जिससे बंद नाक तुरंत खुलेगी। साल्ट वाटर गार्गिल यानी गरारे। गुनगुने पानी में आधा चम्मच नमक डालकर गरारे करें। गले की खराश में तुरंत आराम मिलेगा। हनी एंड गिंगर जूस। शहद और अदरक। 1 चम्मच अदरक के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर हल्का गुनगुना करके चाटें। यह सूखी खांसी का काल है। आयुर्वेदिक काढ़ा। तुलसी, काली मिर्च, लौंग और अदरक को पानी में उबालकर चाय की तरह पिएं। लाइफस्टाइल एंड प्रिवेंशन टिप्स। सर्दी खांसी से बचने और जल्दी ठीक होने के लिए इन बातों का ध्यान रखें। हाइड्रेशन। दिन भर केवल गुनगुना पानी ही पिएं। रेस्ट। शरीर को पूरा आराम दें। अवॉइड कोल्ड फूड्स। फ्रिज का पानी, कोल्ड ड्रिंक्स और आइसक्रीम से बिल्कुल दूर रहें। हैंड हाइजीन। अपने हाथों को बार बार धोएं ताकि इंफेक्शन दूसरे में ना फैले। तो मित्रों, यह थी सर्दी खांसी की पूरी A to Z जानकारी। सही समय पर सही दवा और सही परहेज से आप इसे आसानी से ठीक कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो जानकारी पूर्ण लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर करें। अपने मित्रों और परिवार के साथ इसे शेयर करना ना भूलें। आपके अपने चैनल मनोज फार्मासिस्ट को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछें। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत एंड थैंक यू।